सो हे गाइस, हाय अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय रमज़ान सीरीज़ ब्लॉग जो मैं चलाने की कोशिश कर रही हूँ। इसके लिए मैंने बस एक ही वीडियो डाला है एंड ये दूसरा है। मैं डालने का कोशिश कर रही हूँ, इंशाल्लाह ताला 2-4 और डाल लूँ मैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ एक बोंदा, अंडा बोंदा, मतलब उसे एक को हाफ़ करके उसमें आलू, हाफ़ पोर्शन में आलू एंड हाफ़ पोर्शन में अंडा रहता है। आई थिंक मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रही हूँ। वैसे तो प्रोसेस में आपको सारा दिख ही जाएगा। हाफ़ एग और हाफ़ आलू दोनों को मिक्स करके हम लोग फिर बेसन में डिप करके उसको फ्राई करते हैं अच्छे से। तो बहुत ही बेसिक सा प्रोसेस है। मैंने लास्ट टाइम शॉर्ट्स में डाला था तो सब लोगों को बहुत पसंद आया था। मैंने सोचा क्यों ना इस बार प्रॉपर वीडियो बनाया जाए एंड प्रॉपर शो किया जाए कि मैं कैसे बनाती हूँ। सो यार दैट्स इट, चलते हैं अपना रेसिपी स्टार्ट करते हैं। डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड देखिए यार मेरे चैनल्स को। आई नो मैं रेगुलर अपडेट नहीं रह रही हूँ, थोड़ा बहुत पीछे चल रही हूँ, बट ज़रूरी तो नहीं मैं हमेशा अपडेट रहूँ। तो बट कोशिश करती हूँ कि मैं रहूँ इंशाल्लाह ताला। तो चलते हैं हमारे रमज़ान रेसिपी की तरफ। आई होप आप लोगों को पसंद आएगा।